सब्सक्राइब करिए वुमेन कॉर्नर यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए ताकि हमारी हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। प्रेग्नेंट हूँ, चाय पीने पर भर भर कर डकार आती है। क्यों? ठंड का मौसम आ गया है। अदरक वाली चाय किसे पसंद नहीं होगी, पर क्या आप चाय पीने के बाद डकार आने की समस्या से परेशान हैं? प्रेगनेंसी के दौरान एसिडिटी, बदहजमी सामान्य है, पर यदि आप कुछ बातों का ध्यान रखें तो इस समस्या से निजात पा सकती हैं। अगर आप सुबह खाली पेट चाय पिएंगे तो आपको एसिडिटी, घबराहट, इंडाइजेशन जैसी प्रॉब्लम हो सकती है। इसके लिए आपको चाय के साथ बिस्किट आदि जरूर खाएं। इससे पेट फूलना व डकार की समस्या काफी हद तक कम हो जाएगी। खाली पेट चाय पीने से शरीर में प्रोटीन और बाकी अन्य पोषक तत्वों का अवशोषण कम होगा, जो कि आपके बेबी के लिए बिल्कुल सही नहीं है। इससे आपकी मसल्स कमजोर होंगी और हाथ पैरों में दर्द रहेगा। यह गलती करने का एक और भी नुकसान यह है कि खाली पेट चाय पीने से आपका पेट भरा हुआ महसूस होगा और आपको भूख कम लगेगी और इंडाइजेशन की शिकायत होगी। इसका सीधा असर आपके शिशु के विकास पर होगा। सही पोषक तत्व न मिलने पर शिशु कमजोर हो सकता है। इसलिए ये कुछ सावधानी बरतें और पूरे दिन में 2 कप से ज्यादा चाय ना पिएं और खाना खाने के पहले चाय पीने की गलती कभी ना करें। आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। अपने प्रश्नों को कमेंट बॉक्स में लिखिए ताकि हम आपको इनका जवाब दे सके। साथ ही यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना और दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। हमसे जुड़े रहने के लिए